How to turn off keyboard sound in any OnePlus series। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का तिकराज यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है अपने OnePlus के डिवाइस में कीबोर्ड साउंड बंद कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपका कीबोर्ड ठीक है, उसमें अगर आप टाइप करते हैं तो कीबोर्ड साउंड कर रहा है, तो आपको पसंद नहीं है, बंद करना है, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देख लेना। मैं आपको बताऊंगा कैसे आपको कीबोर्ड साउंड बंद करना है। वीडियो शुरू करने से पहले मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक आपको मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्विटर पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, कीबोर्ड साउंड यहाँ पे बंद करने के लिए आपको सबसे पहले जाना है अपने मैसेजेस, और उसके बाद कीबोर्ड यहाँ पे आपको ओपन कर लेना है। ठीक है, उसके लिए आपको कोई भी एक मैसेज ओपन करना होगा, और उसके बाद टेक्स्ट मैसेज को ओपन कीजिए। नंबर 5 एंड 6 के ऊपर में सेटिंग है, गियर आइकन, उसमें क्लिक कीजिए, प्रेफरेंसेस पे जाइए, और दोस्तों उसके बाद आपको मिलेगा कुछ इस प्रकार का ऑप्शन, साउंड ऑन की प्रेस। इस वाले ऑप्शन को बंद कर दीजिएगा। बंद करते ही आपका कीबोर्ड का साउंड बंद हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आप जो है अपने वन प्लस की डिवाइस में कीबोर्ड साउंड बंद कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको कीबोर्ड में साउंड नहीं चाहिए तो सिंपली आप इस सेटिंग को फॉलो कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।